वाट का ये चार्जर है, बहुत फास्टिंग चार्जर है। ये मेरे अंदाज से 30 मिनट में आपका फ़ोन शायद फुल चार्ज कर सकता है। और साथ में वो वगैरह वगैरह दिया है और कुछ। फिलहाल सेट देखते हैं अब मेरा सेट कैसा है। देखने में तो काफ़ी गॉर्जियस लग रहा है। अब इसका ऑफ खोल के देखते हैं। ये खुल गया सेट मेरा। चेक कर रहे हैं, पकड़ी छोड़िए। ये खुल रहा है भाई। आप सबको कैसा लगा सेट कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और ये कितने प्राइस का होगा ये भी बताइएगा, क्योंकि ये तो मेरे को गिफ्ट में आया है। सेट तो काफ़ी अच्छा है, लुकिंग इसका ये अच्छा है, बहुत अच्छा है। देखने में तो काफ़ी अच्छा ब्यूटीफुल लग रहा है। तो ये मेरा सेट रहा। इसका कैमरा है अच्छा, कैमरा बहुत अच्छा आ रहा भाई। ये कैमरा देख रहे हैं आप लोग, अच्छा क्वालिटी का। फोन दिखा दो, कौन कंपनी का है? ये narzo30 आप देख चुके हैं। ये narzo30, इसमें आपका रैम दिया हुआ है 6 GB, कैमरा 48 मेगापिक्सल का है, 5000 mAh बैटरी, 30 वाट डाट चार्जर।